अफगानिस्तान में भूकंप से 950 लोगों की मौत। पाकिस्तान में भी महसूस किए गए तेज झटके। नमस्कार, मैं हूं सबानु सिद्दीकी और आप देख रहे हैं हापुड़ हलचल। अफगानिस्तान में आज सुबह आए भूकंप से जान माल का भारी नुकसान हुआ है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रिएक्टर स्केल पर 6.1 की तीव्रता वाले इस भूकंप से कम 950 लोगों की जान चली गई, जबकि 600 से ज्यादा लोग घायल हो गए। यूएस जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक भूकंप का केंद्र अफगानिस्तान के खोस्त शहर से 40 किलोमीटर दूर था। सरकार के प्रवक्ता बिलाल करीमी ने ट्वीट किया, दुर्भाग्य से कल रात पक्तिया प्रांत के 4 जिलों में भीषण भूकंप आया, जिससे हमारे सैकड़ों देशवासी मारे गए और घायल हो गए। दर्जनों घर तबाह हो गए। हम सभी इमरजेंसी एजेंसियों से अपील करते हैं कि आगे की तबाही को रोकने के लिए इस इलाके में टीम भेजी जाए। दूसरी तरफ यूरोपियन मेडिटेरियन सिस्मोलॉजिकल सेंटर ने बताया कि इस भूकंप का असर 500 किलोमीटर तक के दायरे में था। इस वजह से अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान और भारत में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए। दूसरी तरफ पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस्लामाबाद, पेशावर, रावलपिंडी और मुल्तान में भी भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए हैं। पाकिस्तान में बीते शुक्रवार भी भूकंप के झटके महसूस किए गए थे। धन्यवाद। और भी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए अपना मनपसंद चैनल हापुड़ हलचल।